देखिए, जिन्हें बहुत ज़्यादा डर लगता है, मैं अभी उनको बोलूँगा कि आप ऐसे वीडियो से दूर रहें। लेकिन ये ट्रुथ है, ये फैक्ट है, इसको डिनाई नहीं किया जा सकता। साफ सी बात है, जब कोई मरता है तो उसके अंदर एनर्जी होती है, और उसके मरने के बाद जब उसकी बॉडी से एनर्जी निकल जाती है तो वो एनर्जी डिसिपिएट कहाँ होती है। लकीली कुछ लोगों ने कई बार ऐसा हुआ है कि उन्होंने इस तरह के इवेंट को रिकॉर्ड कर लिया है कि हाँ, कोई मर चुका है, कुछ सेकंड पहले, कुछ मिनट पहले उनकी बॉडी को कैसे उनकी आत्मा छोड़ रही है।